असलकम वरहल वर्काता प्यारे बच्चों आज हम मराठी अंतर भारती यता दाही इसमें जो एक कविता है खोप्या मधी खोपा इसे लिखा है बहिना बाई चौधरी इस कविता में बहिना बाई चौधरी क्या कहना चाह रही है तो हम सबसे पहले इस कविता को पढ़ लेंगे और बाद में हम इसका मतलब समझेंगे तो कहती है अरे खोपया मदी खोपा सुगरणीचा चांगला देखा पिलासाठी तिनं झोका झाडाले टांगला पिलं निजले खोप्यात जसा झुलता बंगला तिचा पिलामधी जीव जीव झाडाले टांगला खोपा इनला इनला जसा गिलक्याचा कोसा पाखराची कारागिरी जरा देख रे मानसा तिची ओलीशीच चोच तेच दात तेज ओठ तुले देले रे देवान दोन हाथ दहा बुटो ये जो कविता है खोप्या मदी खोपा खोपा मतलब घोसला और उसे मराठी में घरटे भी कहते हैं तो सुगरन नाम का जो परिंदा है वो सबसे खूबसूरत घोसला बनाता है और सभी परिंदों के घोंसलों में सबसे खूबसूरत जो है घोसला वो सुगरन का होता है इसलिए इस कविता को नाम दिया गया है खोप्या मधी खोपा इस कविता में बहिना भाई चौधरी ने बताया है ये सुगरन परिंदा जो है अपने चोच से अपने हुनर से जो है बहुत मेहनत करके एक खूबसूरत घर बनाता है इसको देखते हुए इंसान ने भी जो है हम सब ने भी जो है बहुत मेहनत करना चाहिए और कामयाब होना चाहिए तो अब कविता में क्या कहा है हम वो देखेंगे पहले चार लाइन में कहते हैं अरे खोपया खोपा सुगरणीचा चांगला देखा पीला साठी तीन झोंका झड़ा ले टांगला इसका मतलब ये हो रहा है कि खोपा यानी घोसला यानी घोसलों में सबसे खूबसूरत सुंदर घोसला जो है वो सुगरन परिंदे का है और उसने अपने बच्चों के लिए उस घोंसले को पेड पर टांग दिया है, लटका दिया है तो उसको मराठी में अर्थ होता है की घरट्यांमध्ये सर्वात सुंदर घरट जे आहे सुगरणीचं आहे आणि तिनं जे आहे आपल्या पिलासाठी झोका झाडाला बांधला आहे आगे आया है पिल निजले खोप्यात जसा झुलता बंगला तीसा पीला मध्य जीव जीव झाड़ा ले टांगला यहाँ पर निजले यानी सोए हुए झूलता यानी झूलने वाला बंगला बंगला यानी उसका घोसला और पीला मध्य जीव पीला मध्य यानी उसके बच्चे में जीव यानी जान इसका मतलब कि सुगरन परिंदे के बच्चे खामोशी से उस घोसले में सोए हुए हैं और जिस घोसले में वो सोए हुए हैं वो हवा से झूले की तरह झूल रहा है आगे कहते हैं तीचा पीला मधे जीव जीव झाड़ा ले टांगला यानी उसके बच्चों में उसकी जान है और वो जान जो है उस पेड़ पर है तो यहाँ पर मराठी में कहेंगे कि सुगर्ण पक्षी का जीव जी है तिचा पीला मधे आए यानी तिची पिलामध्ये जे आहे खूप माया आहे त्याचा तिचा जीव आहे आणि असं वाटत आहे की त्याचं प्राण जे आहे त्या झाडाच्या झाडाला पिलासाठी टांगलेला आहे आगे कहते है इनला ला जसा गिलक्याचा कोसा पाखराची कारागिरी जरा देख देखरे माणसा इनला इनला इसका मतलब है बुनना खोपा इन ला इनला, इनला, इनला याने जो है खोपा घोसला जो है बुना है उसने किस तरह एक नक्शीदार जाली की तरह यानी यहाँ पर एक अलफा आया है गिल क्या सा कोसा गिल क्या सा कोसा यानि जो तुरई होती है तुरई जब सूख जाने के बाद में जब उसमें से एक नक्शीदार जाली बचती है उसे कहते हैं तो यहाँ पर वो कहती है कि खोपा इन ला इन ला जसा गिल कैसा कोसा यानी उस जाली की तरह उसने अपने घर को बुना है पाखराची कारागिरी ज़रा देख रहे मानसा वो इंसान से कह रही है कि किस तरह इस परिंदे ने अपनी चोच से जो है अपने घर को बहुत ही खूबसूरती के साथ मेहनत से अपने हुनर से जो है बुना है बनाया है तो इंसान को भी जो है वो इसे देखने के लिए कहती है इस परिंदे की जो है मेहनत को देखने के लिए कहाँ है आगे कहती हैं तीची उलिशीच चोच तेच दात तेज ओठ तुले देले रे देवाना दोन हाथ दहा बोट यानी उसकी एक छोटी सी चोच है उलिशीच यानी छोटी सी इवलीशी छोटी सी चोच है वही उसके दांत है और उसके ओठ है और इस छोटे से परिंदे ने जो है अपने चोच से सुंदर घर यानि घोसला बनाया है तो ऐ इंसान तू जो है तुझे तो अल्लाह ने जो है परमेश्वर ने ईश्वर ने जो है दो हाथ दिए हैं और दस उंगलियां दी हैं तू भी जो है इस तरह की खूबसूरत जो है चीज़ें बना अपने हुनर से अपनी मेहनत से जो है अपनी ज़िंदगी को सवार तो मराठी मी कहती है की सुगरणीची चोच जी आहे इवलीशी आहे छोटीशी आहे आणि तिचे दात आणि ओठ तेच आहे आणि तिनं आपल्या चोचीने जे आहे सुंदर घरटे इनले आहे माणसा तुला देवाने जे आहे दोन हात आणि दहा बोट दिली आहेत तू सुद्धा अशा प्रकारचे सुंदर निर्मिती कर ॲसी एक छोटीशी कविता थी और बहुत खूबसूरत जो है ये कविता है और इसका मतलब भी जो है बहुत अच्छा है आप सब इसको गौर करेंगे और समझेंगे अल्लाह हाफि